हरि ओ हरि ओ ओं नमो भगवते वासुदेवाय ओं नमो भगवते पुरुषोत्तमाय ओं नमो भगवते गोपीजन वल्लभाय नमो नमः बोलियानंद कंद भगवान की नमस्कार दर्शक बंधु आज सिद्धार्थ भक्तिर निरा कार्यक्रम हरिवंश कार्यक्रम को आपण मानक अनेक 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 स्वागत आम हरिकथा शुणुले हरिवंशर गाथा शुणुले गत अध्याय आम शुणी ब्राह्मण कहते मयूर ध्वज को कहले हे राजा मो पु को बंचे दिंतु जदि मु ब्राह्मण मत दान दबा को चाहती मु शुणी आपणकर कीर्ति मु शुणी आपण मत दान दिंतु मो पुओर जीवन भिक्षा मु आपण को मगुची सिंहराज कही जदि आपण को दक्षिण अंग को आपण काटिकी मत देबे ताहले से मो पु को छाड़ी दबो मयूरध्वज चिंता करुछंती जे राणी की पचारी भी पुत्र ताम्रध्वज को पचारी भी तापर कहिबी तेणु ताम्रध्वज को डाकिले राणी की डाकिले कले पुत्र ताम्रध्वज राणी तमें गोटे करत आण तमें गोटे पटरे धर ताम्रध्वज गोटे पटरे धरव तमें मुंड पाखरु काटिबा आरंभ करिवो ताम्रध्वज कहते पिता या केमिति संभव कहले मुझे जदि कहार जीवन को रक्षा करी जदि कहार जीवन दान दे पारिबी ताले सेटा मो पाई हबो गौरवर कथा खाली मोर नुहे मो सहित राणी हबो मो पुत्र ताम्रध्वजर भी हबो तेणु ताम्रध्वज तमें गोटे करत आणिकी मते काटी दियो समस्त आखिरे लुह ब्राह्मण कहते देखंतु आज्ञा सिंह कही काटिबा समय जमी कहार आखिर लुह न बुहे समस्ते हर्ष हर्ष मुखरे आपण को काटिबे समस्ते खुशी खुशी रे आपण को काटिकी जदि आपण को दक्षिण अंग को देबे ताहले जाईकी सिंहराजा ताकू ग्रहण करिव समस्त को आखिरे आज लुह राजा आज चली कौ स्त्री चाहब निज हाथ में निज स्वामी की काटापी राणी को आखिरे आखि लुह ताम्रध्वज कांदुंट राजा बुझौंट हे पुत्र कहीं कांदुच राणी की कहते हे राणी तमें कांदना तमें जाओ स्नान करी आसीब स्नान करी आसी ए करतरे मते आज दुई घर करदेव मन भितर कि ग्लानी न आनी मत काटिव आज्ञा राणी एवं राजकुमार ताम्रध्वज स्नान करी आसी पहुँची गले हर्ष हर्ष बदन रे करत को धरी सभा सद्वर्ग को कहते कहा मुखरे जमी विषादर छाया मु न देखे कहीं भी विषाद करतुनि कहीं भी कह आखिर जमी लुह न गड़े पछपटे रही राणीमा आगपटे रही ताम्रध्वज मुंड पाखरे लगेदे
ମୁଣ୍ଡ ପଟରୁ କାଟିବା ପାଇଁ ଯାଉଛନ୍ତି। ରାଜାଙ୍କ ଆଖିରେ ଲୁହ ଆସିଗଲା। ରାଜାଙ୍କ ଆଖିରେ ଯେତେବେଳେ ଲୁହ ଆସିଗଲା, ବ୍ରାହ୍ମଣ କହୁଛନ୍ତି, ରୁହ, ଆଉ କାଟିବା ଦରକାର ନାହିଁ, ଆଉ କାଟିବା ଦରକାର ନାହିଁ। ମୁଁ କହିଥିଲି, ସିଂହ କହିଛି, ସିଂହରାଜ କହିଛି, ଯଦି କାହା ଆଖିରୁ ଟିକିଏ ଲୁହ ଗଡ଼ିଲା ତାହେଲେ ସେ ଅଙ୍ଗ ମୋର ଦରକାର ନାହିଁ। କହିଲେ, ହେ ମୟୂରଧ୍ୱଜ, ତମେ କାନ୍ଦିଲ କାହିଁକି କୁହ। ମୟୂରଧ୍ୱଜ କହୁଛନ୍ତି, ବ୍ରାହ୍ମଣ ଦେବତା, ମୁଁ ଏଇଥିପାଇଁ କାନ୍ଦିନି ଯେ ମୋତେ ଆଜି ମୁଁ ଆଜି କଟା ହେବି ବୋଲି, ମୁଁ ମରିଯିବି ବୋଲି ମୁଁ ସେଇଥିପାଇଁ କାନ୍ଦିଲିନି। କହିଲେ, ତାହେଲେ କ'ଣ ପାଇଁ କାନ୍ଦିଲ ତମେ? କହିଲେ, ଦେଖନ୍ତୁ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ଭଲ ଭାବରେ ଟିକେ ନିରୀକ୍ଷଣ କରି ଦେଖନ୍ତୁ, ଯେଉଁ ଅଙ୍ଗ ମୋର କାଟିକି ଆପଣ ନେଇଯିବେ ସିଂହକୁ ଦେବେ, ସେ ହେଉଛି ଦକ୍ଷିଣ ଅଙ୍ଗ। ଏ ଦକ୍ଷିଣ ଅଙ୍ଗ ଆଖିରୁ ଲୁହ ଗଡ଼ୁଛି କି ନାହିଁ ଦେଖନ୍ତୁ ଆଜ୍ଞା। କହିଲେ, ନାହିଁ ତ। କହିଲେ, ତାହେଲେ କେଉଁ ଅଙ୍ଗରୁ ମୋର ଆଖିରୁ ଲୁହ ଗଡ଼ୁଛି ଜାଣିଛନ୍ତି? କହିଲେ, କେଉଁ ଅଙ୍ଗରୁ? ନାଇଁ, ଏ ବାମ ଅଙ୍ଗ ଆଖିରୁ ଲୁହ ଗଡ଼ୁଛି। ଏ ବାମ ଅଙ୍ଗ ଆଖିରୁ ଲୁହ ଗଡ଼ୁଛି କାହିଁକି ଜାଣିଛନ୍ତି? ଏ ବାମ ଅଙ୍ଗଟା କହୁଛି, ମୁଁ କେତେ ବଡ଼ ଅଭାଗା, ମୁଁ କେତେ ବଡ଼ ଅଭାଗା। ଜଣଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟରେ ଏ ଦକ୍ଷିଣ ଅଙ୍ଗ ଲାଗିବ, ସେ ଭାଗ୍ୟ ଯଦି ମୋର ହେଇଥାନ୍ତା ନା, ସେଇଥିପାଇଁ ଆଜ୍ଞା ଏ ବାମ ଅଙ୍ଗର ଆଖିଟା ଆଜି କାନ୍ଦୁଛି। ବ୍ରାହ୍ମଣ କହିଲେ, ଠିକ୍ ଅଛି, ଏଥର କାଟିବା ଆରମ୍ଭ କର। କାଟିବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି, ବ୍ରାହ୍ମଣ ଅଟକେଇଦେଲେ, କହିଲେ, ରୁହ, ଆଜି ତମର ତପସ୍ୟା ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେଇଗଲା, ଅଶ୍ୱମେଧ ଯଜ୍ଞର ପୂର୍ଣ୍ଣତା ଆଜି ତମେ ଲାଭ କରିଦେଲ, ପ୍ରଭୁ ନିଜ ସ୍ୱରୂପକୁ ଆସିଗଲେ। ବ୍ରାହ୍ମଣ ରୂପ ଛାଡ଼ି ପ୍ରଭୁ ନିଜ ସ୍ୱରୂପକୁ ଆସିଗଲେ। ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଦେଖିଦେଲେ, ଶଙ୍ଖ ଚକ୍ର ଗଦା ପଦ୍ମ ଧରି ପ୍ରଭୁ ଛିଡ଼ା ହେଇଛନ୍ତି। ତିନି ଜଣ ଯାକ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ପାଦ ତଳେ ପଡ଼ିଗଲେ, ରକ୍ଷା କର ପ୍ରଭୁ, ରକ୍ଷା କର, ରକ୍ଷା କର। ତେଣୁ ଆଜ୍ଞା, ଭକ୍ତଙ୍କୁ ପରୀକ୍ଷା ନକଲା ଯାଏଁ, ଭକ୍ତ ଆଖିରେ ଲୁହ ଟିକେ ନ ଦେଖିବା ଯାଏଁ, ପ୍ରଭୁ ତାକୁ ଛାଡ଼ନ୍ତିନି। ଦେଖିବା କେମିତି ମୋ ଭକ୍ତ ଆଜି ମୋର ପରୀକ୍ଷାରେ ଉତ୍ତୀର୍ଣ୍ଣ ହେଉଛି କି ନାହିଁ। ସେଇଥିପାଇଁ କଷଟି ପଥରରେ ଭକ୍ତକୁ ସବୁବେଳେ ପ୍ରଭୁ କଷୁଥାନ୍ତି, କଷୁଥାନ୍ତି, କଷୁଥାନ୍ତି। ଯିଏ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ନାମ କୀର୍ତ୍ତନ କରୁଛି, ଯିଏ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ସଦାସର୍ବଦା ଜପ କରୁଛି ଆଜ୍ଞା, ତା ଜୀବନରେ ବହୁତ ଦୁଃଖ ଆଜ୍ଞା। ପ୍ରତି ପାଦେ ପାଦେ ତା'ର ଦୁଃଖ, ପ୍ରତି ପାଦେ ପାଦେ ତା ପାଇଁ କଷ୍ଟ ଆସୁଛି। କାହିଁକି ନା, ପ୍ରଭୁ ତାକୁ କେବଳ ପରୀକ୍ଷା କରୁଛନ୍ତି। ମୋ ଭକ୍ତ ସତରେ କେତେ ମୋତେ ଭକ୍ତି କରୁଛି, କଷଟି ପଥରରେ ପ୍ରଭୁ ତାକୁ କଷୁଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଆଜି ବ୍ରହ୍ମା ଆଦି ଦେବତାମାନେ, ଗନ୍ଧର୍ବ ଯକ୍ଷ କିନ୍ନରମାନେ ସମସ୍ତେ କାନ୍ଦୁଛନ୍ତି, ପ୍ରଭୁ ରକ୍ଷା କର, ଏ କଂସର ଅତ୍ୟାଚାର ଆମେ ସହିପାରୁନି। ଅନନ୍ତ ବାସୁକି କାନ୍ଦୁଛନ୍ତି, ବେଳେବେଳେ ଭାବୁଛନ୍ତି ମହିକି ଫିଙ୍ଗିଦେବୁ, ଏ କଂସର ଏତେ ଅସହ୍ୟ ଯନ୍ତ୍ରଣା ଆମେ ସହିପାରିବୁନି। ତୋତେ ସୁମରନ୍ତେ ଦେବ ଦୁଃଖ ଦୂର ହୁଏ, ରାଧେ ଗୋବିନ୍ଦ ଜୟ, ଶ୍ରୀ ରାଧେ ଗୋବିନ୍ଦ, ତୋର ପ୍ରସାଦ ଜମ ଭୟ ଯେ ନ ମାନେ ହାତ ଯୋଡ଼ି ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛନ୍ତି, ହେ ପ୍ରଭୁ, ଏ ବିପଦରୁ ଆମକୁ ଉଦ୍ଧାର କର ପ୍ରଭୁ, ତ୍ରାହି ପ୍ରଭୁ, ତ୍ରାହି ମାଂ, ତ୍ରାହି ମାଂ, ତ୍ରାହି ମାଂ ପ୍ରଭୁ। ପ୍ରଭୁ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଡାକୁଛନ୍ତି ଦେବତାମାନେ, ଦେବତାମାନେ ବିକଳରେ ଚିତ୍କାର କରି କାନ୍ଦୁଛନ୍ତି, ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛନ୍ତି ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ, ମହାଦୁଷ୍ଟ ଅସୁରଙ୍କୁ ସଂହାରି ଡଛୁ, କୃଷ୍ଣ ଭଜନ କରି ଦେବଗଡ଼ମାନେ ଯାଉଛନ୍ତି। ଧୂଳି ଉଡ଼ି ଯେମିତି ଆକାଶକୁ ଅନ୍ଧକାରମୟ କରିଦେଇଛନ୍ତି ଅସୁର ରାକ୍ଷସ ଦୈତ୍ୟମାନେ,
आगरे चलुंट कंस राजा देवता मैंने चलुंट गोटे पहंड को कोसे बोली लगुच कोसे बाट आसिले एमती जाई जाई चली चली कंस राजा आगरे जाऊ पहुँची गले मेरु पर्वत रे धीरे धीरे कंस राण करिण गमन से करिण गमन राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद जय राधे गोविंद मेरु पर कुसै करंती प्रयाण से करंती प्रयाण राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद जय राधे गोविंद प्रवेश होइले जाई मेरु रकम दर से मेरु रकम दर राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद जय राधे गोविंद मेरु को देखिले कंस राजा आखि पाऊ नाही लक्ष लक्ष योजना ऊपर को उठी तले केते योजना पोता है भी आदि अंत ना आदि अंत ना मेरुगिरी तेणु कंस राजा देखिले आज बोल प्रतिज्ञा करी आए मेरुगिरी आए मेरुगिरी राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद जय राधे गोविंद आउ तू साध नईले तते उपाड़ी भी धरी राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद जय राधे गोविंद कंस राजा चित्कार करी कहउचंती हे मेरुगिरी तमे मोर बड़ जानिना मु केड़े बलवंत तमे जानिना ए मेरुगिरी की मु चाहिले निमिष मात्र के ताकु उपाड़ी फोपाड़ी देवी समस्त देवता माने कहउचंती मेरु ठारु बलवान केही नाहंती तू एड़े बलवंत तू एड़े बलवान आज तो दर्प तो गर्व सबकि चूना करदेवी कंस राजा जिते बड़े कथा कहउचंती आउरी कौन कहउचंती प्रतिज्ञा करई से रे रे कार करी से रे रे कार करी राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद जय राधे गोविंद उपाड़ी भी आज तोर न रखी भी सिरी हे न रखी भी सिरी राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद जय राधे गोविंद मेरुगिरी कहउचंती हे कंस राजा तमे कि बलवान देखउछो कंसर प्रतिज्ञा सुणी बोले मेरुवर कि बलवंत बोलाउ अटु तो सांगरे मु काही के युद्ध करिवि तू मो समान केबे नुह तू मते केबे बळरे परास्त करि पारिबुनी एक कथा मु भलो भाबरे जानिछि तोर संगरे मु की बराबर हेबि तोर हृदय केबे आघा कंस राजा जदि भल दशा अच्छी ताहले तू चली जा मो सहित जदि युद्ध करिबा पाई चाहिबू ताहले तू निजे मरिबू रे कंस तेणु मो सहित समकक्ष हवा को चेष्टा कर ना मु जानिछि तू होउछु स्वर्ग मर्त पातालर विजयी राजा कंस राजा किंतु तू मते केबे परास्त करि पारिबुनी मते केबे उपाड़ी पारिबुनी जदि तू मते उपाड़ी दबु ताले तू कोठी रहिबु रे कंस मते उपाड़ी बा पाड़ी
मोते उपाड़ीनो तुई रोहिबु रे काई राजा जदि तू मत उपाड़ू ताले तू कौटी रहीबू कारण ये चराचर भुवन को केवल मुँह ही टेकिकी धरी मुदी मत उपाड़ी दबु ताले तू कौटी रहीबू ये सब जलमय ये संसार जलमय तू कौटी राजपण करू जदि या न बुझी पारु ताले देवता मान को पचार ये देवता मैंने तते कहीदेवे ए आबिचारी उपाड़ो मोते महावीर एक कथा गोटाक एका देव को पचार देवता मान को पचार देवता मैंने कहीदेवे मोर तदंत विषय से कहीदेवे मो कथा सी कहे मेरुगिरी कथा सी कहे तेणु देवता मान को पचार कंस राजा कंस राजा देवता मान आड़ चाह कौंट हे देवता मैने तुम्हें कौन पाई मौन मौन अच कह ए मेरुगिरी जहाँ कहते सत कि मीछ मत कह मेरुर बचने कंस बोलई बचन कि हो देवे कि पा तुम्हें होई छ मौन राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद डकुओ कि पाई तुम्हें कथा गोटिए कंस जा बोलू अच्छी सत कि बामीछ राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद कंस राजा पचारुछंती देवता माने तुम्हें कौन पाई मौन ही रही छ ए मेरुगिरी जहाँ पचारुछि ता सत ना मिछ ए मेरुगिरी कौन सच चराचर को टेकिकी धरी ए मेरु जहाँ कहउछंती ता सत ना मिछ देवता माने आज्ञा थरहर हले देवता माने थरिले कहले कौन कहिबु आमे जदि सत कथा कहिबु जे मेरुगिरी जहाँ कहउछि सत ताले कंस राजा आमको विनाश करिब कंस राजा आमको दंड दबो तेणु नीरव रहीगले जेते जेते पचारुछंती कहिले आमे मुंड मुंड हलौछंती आगे आमे जानिनु देवता माने मुंड हलौछंती कंस राजा अक्रुर को पचारुछंती हे अक्रुर तमे कुह ए मेरु जहाँ कहुछि ता सत ना मिछ अक्रुर प्रभु को डाकुछंती हे प्रभु कंस राजा एथर मत मेरु विषय पचारुंती तेणु मु कौन कह प्रभु दयामय ठाकुर आपण ही जानी आपण कौन कहवा कथा आपण कहे तेणु प्रभु को स्मरण करी अक्रूर कौन कहि अक्रूर सुमरे प्रभु देव आदि कंद संकट तार चारिला मेरु कथा बोते ये कथा को साखी थी देवादि अनंत राधे गोविंद जय
कृष्ण नाम सुमरिण बोले मंत्री वर आए कंस राजा मते पचारु उत्तर अक्रु को जेतेबेले पचारुछंती कंस राजा हे अक्रुर ए मेरुजा कहउछंती ता कोन सत देवता माने कहउछंती से माने किछि जानि नाहंती तेनु अक्रुर तमे कुह अक्रु प्रभु को स्मरण करी कहउछंती हे कंस राजा मु केवल तमकु सत ही कहि पारे कारण मु होउछि मंत्रणा दाता मु होउछि तुमरो मंत्री तेणु मुझा कह मन दे कि शुणतु ये मेरुगिरी पृथ्वी चराचर को टेकिकी धरी जो पृथ्वी आपड़ बास करना ये पृथ्वी जदि मेरुगिरी की उपाड़ी देवे ये पृथ्वी रसातल हो तेणु आपको उपाड़ा के संभव नुहे जदि बा उपाड़ी देले ताले ब्रह्मांड ध्वंस हो सृष्टि ध्वंस हो पृथ्वी जल रीन हो तथापि अक्रूर कथा को विश्वास करूना कंसासुर कृष्ण नाम सुमरिण बोले मंत्री वर आए कंस राजा मते पचारु उत्तर अक्रु कहते हे कंस राजा जदि मेरु को आम उपाड़ी दबा ताले आम समस्ते जल लीन हो आपनपुर केमिति राजा हे कंस राजा कहला सते ना कौन कह मुझे आपणकर मंत्रीवर तेणु मुछ के कह मणिमा तापर कंस राजा कौन करुछंती मेरुगिरी की उपाड़ा को चेष्टा करुछंती कि नाही आमे जानिबा परवर्ती अध्याय रे आज तो समय हो गला तेणु प्रथम प्रभुंकर नाम संकीर्तन करी आज कार्यक्रम को विराम दबा जय जय राधे गोविंद हरि बोल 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 जय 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 राधे गोविंद हरि बोल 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 राधे हरि बोल राधे गोविंद हरि बोल जय जय राधे गोविंद हरि बोल जय जय राधे गोविंद हरि बोल जय राधे गोविंद हरि बोल जय जय राधे गोविंद हरि बोल बोलिए आनंद कंद भगवान की जय बोलिए सच्चिदानंद भगवान की जय।